जी, आज जैसे ही मैंने ये मेकअप लुक किया पार्सल वाले भैया आ गए। अब मुझे ये पार्सल ऐसी दुर्दशा में लाना पड़ा। अब भैया क्या सोच रहे हैं वो नहीं पता, बट मैं पार्सल ले आई हूँ। अब इस पार्सल की पैकिंग इतनी अच्छी आई थी जितना गंदा रिश्तेदार हमारे बारे में सोचते हैं। मुझे इसमें मिला था ये बड़ा खूबसूरत वाला मिरर जो इतना क्लियर था, जो मेरे थोबड़े से भी ज़्यादा चमक रहा था। अब इस मिरर में आप अपना चेहरा देखो या किए हुए काम के बारे में सोचो, वो आपके ऊपर है। बट ये कपड़ा अच्छा नहीं आया, बट इसके लिए दिए 350 रुपये है। तो आप बताओ कॉमेंट में वर्थ इट है या नहीं। बस भैया ने क्या सोचा उसकी टेंशन है, बाकी मिरर में आप दिखोगे एकदम लल्लन टॉप।